Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास वीवो का एक मोबाइल है। उसका मॉडल नंबर है Y55। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है, इसका जो पावर स्विच है वो वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों पहले से ही ये मोबाइल बाहर दिखाया हुआ है, तो इसमें जो स्विच का कनेक्टर रहता है वो पहले से ही हटा दिया गया है बाहर कैसे। तो हमने जंपर कर लिए है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और उसका स्विच भी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो देख सकते हैं आप, जो सबसे नीचे वाला पॉइंट है स्विच की तरफ से, जो लाइन खड़ी लाइन है, सबसे नीचे वाला पॉइंट है उसका। देखिए दोस्तों, जो दिख रहा है आपको 1 2 3 4 5 नंबर का पॉइंट है दोस्तों। ये जो पॉइंट है वो सीधे स्विच की एक साइड जाएगा और दूसरे साइड में आपको ग्राउंड लगाना पड़ेगा, मतलब माइनस पॉइंट। देख लीजिए दोस्तों, अगर आपका स्विच खराब है तो पहले आपको स्विच बदलना पड़ेगा। स्विच पहले मल्टीमीटर से चेक करना पड़ेगा, फिर नया स्विच लगाना पड़ेगा। फिलहाल मेरा स्विच अच्छा है दोस्तों। ये देखिए, स्विच पूरी तरह से काम कर रहा है। एक साइड माइनस और एक साइड प्लस पॉइंट लगाना पड़ेगा दोस्तों। एक देखिए दोस्तों, एक पॉइंट ग्राउंड है, जो बाजू में ग्राउंड कहीं भी लगा सकते हैं दोस्तों आप। 5 नंबर पिन और एक ग्राउंड पॉइंट। देखिए दोस्तों, इमेज के सहारे हम दिखा पा रहे हैं, आपको क्लियर दिख रहा है। एक प्लस और एक ग्राउंड। अभी हम दोस्तों इसको चालू करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने चालू कर लिया है। ये बटन अच्छी तरह से वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, ये देख लेंगे दोस्तों। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों। लीजिए दोस्तों, हमारा मोबाइल स्टार्ट हो गया। अभी हम बटन दबा के चेक करेंगे काम कर रहा है सही से या नहीं। देखिए दोस्तों, सही से काम कर रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।